क्या आपको पता है दुनिया में एक ऐसा सांप भी है जिसकी लंबाई हर सेकंड में 0.5 सेंटीमीटर बढ़ जाती है, और यही सांप केवल 200 सेकंड में 1 मीटर लंबा हो जाता है। ये इतना जहरीला होता है कि अगर ये गलती से अपने आप को भी काट ले तो ये तुरंत वही मर जाता है। लेकिन हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि ये सांप कभी इंसानों को नहीं काट सकता, क्योंकि ये कोई जंगलों में नहीं बल्कि नोकिया 3310 मोबाइल के गेम में पाया जाता है।